I've been popping, man, I feel just like a rock star. Rock star, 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 rock star. Feel just like a rock star. सबके लिए अच्छा सोचा दिल मेरा, कभी नहीं सोचा था मैं इतना बड़ा सर तेरा इज्जत मिलेगी लेकिन तू मत गिरा। अगर जलन महसूस तो फिर खा लेने का जल जीरा, अंदर छुपा है जो उसको निकाल, तू ही जानेगा तेरा अगला चाल। कब तक जवाब देगा सबके सवालों का, गलती करेगा तो खुला हलाल होगा। मेहनत हारूंगी जिंदगी कमा लूंगा, मेरी फिक्र ना कर हाँ मैं कमा लूंगा। इज्जत है पैसे से ऊपर बुलाऊंगा, मालिक की नजर है सब कुछ कमा लूंगा। आवडे एखादं गाणं म्हण की. गाणं म्हणू म्हण ना. हे कसलं गाणं भूकंप झाल्यासारखं वाटतंय. तो सिंपली दोस्तों आप जिस भी रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन में चले जाना है। देन यहाँ पे दोस्तों आपको जो लिंक मिल रही है उस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे उसे सिंपली आपको क्रोम के साथ या आप जो भी ब्राउजर यूज करते हैं उसके साथ जो ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों आपको आई एम नॉट के रोबोट पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको जो यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन शो हो रहा होगा तो उस पर यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। देन दोस्तों यहाँ पे आप जो अगले पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सिंपली आपको जो टाइमर देखने के लिए मिल रहा होगा तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ये 0 हो जाता है तो उसके यहाँ पे आपको नीचे जो प्लीज वेट का ऑप्शन मिल रहा है वहाँ पे आपको जो गेट लिंक का ऑप्शन शो हो जाता है तो वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप उस पर क्लिक कर दोगे एक पॉपअप यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको उस पॉपअप विंडो को जो क्लोज कर देना है और यहाँ पे दोस्तों आपके सामने जो डाउनलोड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा तो उस पर क्लिक कर देना और आपका डाउनलोड यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा।